रिवीजन वर्कशीट फॉर क्लास 10 फॉर वन क्वेश्चन ऑफ ईच चैप्टर. द क्वेश्चन नंबर 1 फ्रॉम चैप्टर क्वाड्रेटिक इक्वेशन. इफ द रूट्स ऑफ द इक्वेशन सी स्क्वायर माइनस ए बी एक्स स्क्वायर माइनस 2 ए स्क्वायर माइनस बी सी एक्स प्लस बी स्क्वायर माइनस ए सी इक्वल टू 0 इन एक्स आर इक्वल, देन शो दैट ईदर ए इक्वल टू 0 और ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस सी क्यूब इक्वल टू 3 ए बी सी. This is the equation. Now comparing with the quadratic equation ax square plus bx plus c. The coefficient of x square, it means a equal to c square minus ab and b equal to minus 2 a square minus bc and c equal to constant term b square minus ac. Now for equal roots. For equal roots, discriminant equal to 0. It means b square minus 4ac equal to 0. Or we can write b square equal to 4ac or b square minus 4ac. Okay. Now put the values. Minus 2 a square minus bc whole square equal to 4 into a is c square minus ab and c equal to b square minus ac. The square is 4. Expand the term of a raised to power 4 plus b square c square minus 2 a square bc. And here is 4. B square c square minus ab cube minus ac cube plus a square bc. Okay. 4 cancel. Now the remaining terms are a raised to power 4. B square c square also cancel. Minus 2 a square bc plus ab cube plus ac cube minus a square bc equal to 0. So we can write a raised to power 4 plus ab cube plus ac cube minus 3 a square bc equal to 0. Now take a common, a cube plus b cube plus c cube minus 3 a bc equal to 0. It means a equal to 0. Either a equal to 0 or a cube plus b cube plus c cube minus 3abc equal to 0. It means a cube plus c cube equal to 3abc. Okay. Question number 2. The question number 2 is the sum of 4 consecutive numbers are in AP. Each 32, the sum of all the 4 numbers are in AP is 32 and the ratio of the product of the first and last term to the product of the 2 middle terms is 7:15. Find the numbers. The 4 numbers are in AP. Let the 4 consecutive terms, let 4 consecutive terms of AP are A minus 3D, A minus D, A plus D and A plus 3D. Okay. The sum of these numbers is 32. It means A minus 3D plus D cancel. 4A equal to 32 means A equal to 8. Okay. Next, the product of first and last term. It means A minus 3D into A plus 3D. To the ratio middle most terms equal to 7 by 15. First and last term, product of these two terms by product of these
Now solve a square minus 9d square by a square minus d square. A plus b, a minus b, 7 by 15. Okay. Now put the value of a square. 8 square minus 9d square. 8 square minus d square equal to 7 by 15. Okay. Now you can solve by using cross multiplication or the subtracting by 1 both sides. 8 square minus 9d square by 8 square minus d square. Subtracted from 1 both sides. We get a square 8 square minus d square minus 8 square plus 9d square by आप डायरेक्ट क्रॉस मल्टीप्लाई से भी कर सकते हैं और इस मेथड से भी यूज कर सकते हैं. माइनस किए 8 डी स्क्वायर इक्वल टू 8 स्क्वायर माइनस डी स्क्वायर इक्वल टू 8 बाई 15. 8 कैंसिल. नाउ क्रॉस मल्टीप्लाई. सी दिस साइड 15 डी स्क्वायर क्रॉस मल्टीप्लाई 15 डी स्क्वायर इक्वल टू 8 square minus d square. 16 d square equal to 8 square. It is equal to the 64. D square equal to 64 by 16, 4. And common difference equal to plus minus 2. If d square equal to 4, then d equal to plus minus 2. The terms are a minus 3d. 8 if d equal to plus 2. The terms are 8 minus 3 into 2, 8 minus 2, 8 plus 2, and 8 plus 2 into 3. The terms is 6, 2, 6, 10, 14. This is the series if d equal to 2. If d equal to minus 2, the series will be 8 minus minus 2 into 3. First term ये होगा 8 minus 3d. Second term 8 minus d. Third term 8 plus d. And fourth is 8 plus 3d. Okay. तो ये कितना हो गया? 6, 8, 14. 10, 6, okay, the series will be 14, 10, 6, 2. These are the four terms of AP corresponding. Next, question number 3. The question number 3 is, if the angle between two tangents drawn from an external point P to a circle of radius A and the center O is 60 degree, then find the length of OP. The angle between two tangents is 60 degree, radius is A, find the length of OP. Now the figure of this question. This is a circle. The tangents from external point, these are the two. The center is O, point P. The angle between these two tangents is 60 degrees. Suppose this point is A and B. We have to find the length of OP. Okay, radius is A. We know that the tangent is always at right angle. Okay, tangent makes 90 degree angle at the point of contact. Okay, the angle APB equal to 60 degree. Therefore, angle APO equal to half of 60 degree, 30 degree. This angle equal to 30 degree. Okay. Radius OA equal to A. In triangle OAP, 10 30 degree equal to perpendicular, angle के perpendicular
ओ सॉरी साइन 30 डिग्री, नॉट द 10 डिग्री, हमको निकालना है ओपी नॉट द एपी, ओपी. तो साइन 30 डिग्री इक्वल टू परपेंडिकुलर इज ओ ए एंड हाइपोटेनस इज ओपी. साइन 30 डिग्री 1/2, ओपी फाइंड, ओ ए अपॉन ओपी, ओ ए अपॉन ओपी, ओ ए इज ए एंड ओपी फाइंड करना. OP इक्वल टू 2A, ओके. एंगल के सामने वाले को कहते हैं परपेंडिकुलर और 90 के अपोजिट हाइपोटेनस. परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस OA अपॉन OP. द क्वेश्चन ऑफ 4, ए मैन इन ए बोट रोइंग अवे फ्रॉम ए लाइट हाउस 100 मीटर हाई टेक्स 2 मिनट टू चेंज द एंगल ऑफ एलिवेशन टू द टॉप ऑफ द लाइट हाउस फ्रॉम 60 डिग्री टू 30 डिग्री. फाइंड द स्पीड ऑफ बोट इन मीटर पर मिनट. गिवेन दैट रूट 3 इक्वल टू 1.732. 100 मीटर हाई लाइट हाउस, वहां से एंगल एक किसी पॉइंट का 60 से 30 चेंज होने में कितना टाइम लगता है? 2 मिनट्स. तो हमको स्पीड निकालनी है बोट की. अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन वी मेक ए फिगर. इफ लाइट हाउस इज 100 मीटर हाई, ओके, सपोज ए बी इज ए लाइट हाउस. ए मैन इन ए बोट मेक्स एन एंगल 60 to 30 डिग्री. 60 to 30 डिग्री होने में उसको कितना टाइम लग रहा है? 2 मिनट्स. यहाँ से यहाँ तक जाने में लग रहा है टाइम 2 मिनट्स, ओके. लेट द दिस साइड वाई और ये है एक्स डिस्टेंस. दिस वन इज एक्स, यानी एक्स चलने में उसको 2 मिनट लग रहे हैं, तो स्पीड बतानी है. ये पॉइंट सी है और ये पॉइंट डी. द राइट हाइट ऑफ द टावर ए बी इक्वल टू 100 मीटर, ओके, एंड द डिस्टेंस बी सी इक्वल टू वाई मीटर्स एंड CD इक्वल टू X मीटर्स. अब इन ट्राइंगल ए बी सी, दिस इज राइट एंगल ट्राइंगल. इन ट्राइंगल ए बी सी टेन 60 डिग्री, यानी एंगल 60 डिग्री इक्वल टू परपेंडिकुलर बाई बेस, यानी ए बी अपॉन बी सी. टेन 60 डिग्री रूट 300 बाई एक्स, सॉरी वाई. Now y इक्वल टू 100 अपॉन रूट 3 मीटर. अब इन ट्राइंगल ए बी डी, ये भी एक राइट ट्राइंगल है ए बी डी. टेन 30 डिग्री इक्वल टू ए बी अपॉन बी डी. द बेसिस होल बी डी 1/√3 इक्वल टू 100 बाई एक्स प्लस वाई. इट मीन्स एक्स प्लस वाई इक्वल टू 100√3. नाउ पुट द वैल्यू ऑफ वाई, फाइंड एक्स. 100 माइनस 100 अपॉन रूट थ्री, ओके. 100√3 माइनस 100/√3. वाई की वैल्यू पुट किए, इट इज इक्वल टू द 300 माइनस 100, 200/√3 मीटर्स. एक्स इक्वल टू फाइंड करना है 100√3 माइनस वाई वैल्यू 100√3, 200/√3. नाउ द स्पीड इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम, और डिस्टेंस हमारी क्या है? एक्स डिवाइडेड बाई 2 मिनट्स. टाइम इज 2 मिनट. 200/√3 डिवाइडेड बाई 2, यानी 100, 2 × √3, 2 से कैंसिल होगा, ये हो जाएगा 100/√3, ओके. ये डिस्टेंस 200/√3, 2 × √3, 2 से कैंसिल, और वैल्यू पुट करनी है हमको. रूट थ्री पहले रेशनलाइज कर लेंगे, √3 × √3,
यानी 100 रूट 3 की वैल्यू है 1.732 बाई 3। ओके, तो इसको निकालेंगे तो निकलेगा हमारा 57.74 मीटर पर मिनट। या 100 का मल्टीप्लाई करेंगे 173.2 और 3 से डिवाइड करेंगे, वी गेट 57.74 मीटर पर मिनट। द क्वेश्चन नंबर 5 फ्रॉम द चैप्टर कंस्ट्रक्शंस, ए ड्रॉ ए सर्किल ऑफ रेडियस 4 सेंटीमीटर विद सेंटर ओ एंड टेक ए पॉइंट पी आउटसाइड द सर्कल सच दैट ओ पी इक्वल टू 7.5 सेंटीमीटर। फ्रॉम पी ड्रॉ द टेंजेंट्स टू द सर्कल। रफ फिगर देखिए, फर्स्ट ड्रॉ ए सर्किल ऑफ रेडियस 4 सेंटीमीटर, एक सर्कल ड्रॉ करेंगे 4 सेंटीमीटर रेडियस, टेक ए पॉइंट पी 7.5 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम ओ, इट मीन्स ओ पी इक्वल टू 7.5। नाउ परपेंडिकुलर बाइसेक्ट ओ बी, ओ पी परपेंडिकुलर बाइसेक्ट एंड मेक ए सर्कल बाई टेकिंग दिस सेंटर, दिस इज द सेंटर एंड दिस इज द रेडियस, टेक दिस सेंटर एंड मेक ए सर्कल लाइक दिस। जो न्यू सर्कल टच इज द ओल्डर सर्कल एट पॉइंट दिस पॉइंट क्यू एंड पॉइंट आर एंड ज्वाइन पी क्यू एंड पी आर, दीज आर द टू टेंजेंट्स। लेट सी द कंस्ट्रक्शन। क्वेश्चन नंबर 6 फ्रॉम चैप्टर कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स, इफ 3/4 पार्ट ऑफ ए कॉनिकल वेसल ऑफ इंटरनल रेडियस 5 सेंटीमीटर एंड द हाइट 24 सेंटीमीटर इज फुल ऑफ वाटर, द वाटर इज एम्प्टाइड इन टू ए सिलेंडर वेसल विद इंटरनल रेडियस 10 सेंटीमीटर, फाइंड द हाइट ऑफ द वाटर इन सिलेंड्रिकल वेसल 3/4 ऑफ द कॉनिकल वेसल। लेट द हाइट ऑफ द सिलेंडर एच, यही हमको फाइंड करनी है हाइट ऑफ सिलेंडर इक्वल टू एच, वॉल्यूम 3/4 वॉल्यूम ऑफ कोन इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, वॉल्यूम ऑफ सिलेंड्रिकल वेसल और द सिलेंडर। So the volume of cone is 3/4. Formula of volume of cone is 1/3 pi r square h. The radius of the cone is 5 and height of the cone is 24. And the volume of cylindrical vessel pi radius of cylindrical vessel 10 into 10 into h. Now solve, 5 cancel, 3 to 3 cancel, 4 says 6. Now, H equal to
5 into 5 into 6 divided by 10 into 10. 2, 2, 2, 3. 3 by 2 यानी 1.5 सेंटीमीटर. ओके, द कॉनिकल वेसल इज ऑनली फिल्ड बाई 3/4 ऑफ द वाटर एंड कन्वर्ट इंटू द वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर. देन फाइंड द हाइट ऑफ द सिलेंडर. दिस इज द हाइट ऑफ दिस सिलेंडर. क्वेश्चन नंबर 7. फाइंड द मीन ऑफ द फॉलोइंग डिस्ट्रीब्यूशन. क्लास इंटरवल्स आर 3 to 5, 5 to 7, 7 to 9, 9 to 11, 11 to 13 एंड द फ्रीक्वेंसी 5, 10, 10, 7, 8. जस्ट फाइंड द मीन. इसमें ये नहीं लिखा है कि कौन से मेथड से बनाना है, तो हम लोग इसको डायरेक्ट मेथड से बना सकते हैं, एज्यूम मीन से भी. तो फर्स्ट वी फाइंड द क्लास मार्क एक्स आई. द क्लास मार्क ऑफ दिस क्लास इंटरवल 3 + 5 डिवाइडेड बाई 2, इट इज 4. 7 + 5, 12 डिवाइडेड बाई 2 इज 6. 16, 8, 20. इन दोनों को ऐड करेंगे, डिवाइड करेंगे 2 से. दिस इज द क्लास मार्क. द सिंपल मेथड, बाई डायरेक्ट मेथड वी कैन फाइंड एफ आई एक्स आई. प्रोडक्ट ऑफ दीज टू, 5 × 4, 20, 60, 10 × 8, 80, 10 × 7, 70, and 12 × 8, 96. The formula of mean equal to sigma fi xi upon sigma fi. Okay? The sigma fi means sum of this line and there. Okay? The sum of frequencies is 40. And the sum of this is 326. Therefore, mean equal to 326 divided by 40. So divide, we get 48.15. This is the mean of this given table. Okay, thank you.